राम राम। राम राम सारा भाई। ये ना भाई यार रात में चाल पड़े। गाड़ी लेके आओ। बढ़िया यार। नाइट कैसे करूँ? मैं एक तो बात है ज्यादा ट्रैफिक वगैरह कौन है तो बढ़िया मजा बढ़िया है अच्छा चलो ग्राउंड फ्लोर में बढ़िया। यार नाइट में बस एक छोटी सी प्रॉब्लम हुआ है प्रॉब्लम कोई मतलब हाईवे पे कोई बस हुआ गया और आगे भी दिक्कत आ आ जा सकता है। और कोई ज्यादा खास प्रॉब्लम दुनिया में नाइट में चलना है स्वाद नहीं आ रहा है भाई। नाइट ड्राइवर नाइट में चला गाड़ी एक बार कमेंट जरूर करो इसमें कितना मजा आ रहा है। करने की कुछ हो। धन्यवाद।